दोस्तों, कुलदीप सिंह के घरेलू उपचार चैनल पर आपका स्वागत है। कफ और खांसी का आयुर्वेदिक उपचार के बारे में जानने के लिए आप चैनल को लाइक शेयर करें। एक दो बूंद तुलसी के पत्तों का रस तथा अदरक के रस में शहद मिलाकर रोगी को चटाएं। गला खराब हो तो मलेठी, काली मिर्च व मिश्री को चूस लें। नियमित रूप से भस्त्रिका, कपालभाति, उजाई और अनुलोम विलोम प्राणायाम करें, लाभ होगा। स्वास्थ्यहारी प्रवाही भी कफ व खांसी में फायदेमंद होती है। दोस्तों, वीडियो पसंद आने पर वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और फॉलो करें। ग्रुप में भी सब्सक्राइब करना ना भूलें। आप सबको खांसी व कफ में अवश्य ही लाभ होगा, इसलिए वीडियो को ध्यान से सुनें और वीडियो को ध्यान से सुनने के बाद इसे ग्रुप में सब्सक्राइब अवश्य करें। धन्यवाद।